गर्मी से बचने के लिए एक आदमी अपने पूरे शरीर पर बर्फ बांध लेता है, लेकिन आदमी के शरीर की गर्मी से बर्फ पिघल जाती है। आदमी खुद को ठंडा करने के लिए फ्रिज में चला जाता है, लेकिन आदमी की गर्मी से फ्रिज भी जल जाता है। आदमी का खून गुस्से से खौलने लगता है। देखो, आदमी का कछुआ अपनी पीठ पर बर्फ का घर लेकर आता है। अब आदमी बर्फ के घर में मजे करता है और अपनी गर्मी निकालता है, लेकिन कछुआ रो रहा है क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।